रेस्टोरेंट स्टाइल वाले दही के शोले, बल्कि मैं तो कहूँगी उससे भी बेटर दही के शोले अब आपको मिल जाएंगे सरदारपुरा बी रोड के इस स्टॉल पर। मुझे तो इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगा। मैंने ऑर्डर किए थे कुरकुरे दही के शोले, जिनको एक बार ब्रेड क्रम्स में कोट करके फिर फ्राई किया गया था, तो और भी ज्यादा क्रिस्पी लग रहे थे। ये थे ओनली 90 रुपीज के विद घर की बनी हुई धनिया पुदीने की चटनी, और इस इमली गुड़ की चटनी का तो क्या ही कहना। पूरा मेन्यू अंडर 100 रुपीज है। मुझे यहाँ पे एक नई चीज दिखी, पिज्जा समोसा, तो मैंने सोचा आप लोगों के लिए ये भी ट्राई कर लेती हूँ। और सच बताओ तो ये पिज्जा एंड समोसा का फ्यूजन वाज फूड डिलीशियस। ये स्टॉल आपको मिलेगी सरदारपुरा बी रोड की जोधपुर डेयरी के जस्ट अपोजिट। तो जाओ आप ट्राई करो, शेयर करो अपने फ्रेंड्स के साथ, और ऐसे ही यमी वीडियोस के लिए फॉलो एंड सब्सक्राइब टू मैजिकल बीइंग।